विनीपेग कनाडा में आज बहुत भारी स्टॉर्म आ रखा है, स्नो स्टॉर्म। चलना भी मुश्किल है। पूरे विनीपेग साइड में आधा शहर पावर आउटेज में है। इलेक्ट्रिसिटी नहीं है बिल्कुल भी। पानी सप्लाई तो ऑलरेडी है, वाटर सप्लाई है, पर कहीं भी लाइट नहीं है और गाड़ियां फंस रही हैं। शहर एक तरह से जाम हो गया है। बस सर्विस जहाँ की है वहीं जाम हो रही है, कहीं कहीं चल रही है।